गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल। मैं राजेंद्र मंडलोई आपका हमारे चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे इस चैनल के माध्यम से हम क्लास 10th और क्लास 12th की टेक्स्ट बुक को कवर कर रहे हैं। साथ ही आपने अभी तक हमारे इस चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको क्लास 10th की वर्कबुक की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें क्लास 10th की वर्कबुक को हमने कवर किया हुआ है। और साथ में यदि आपके फ्रेंड्स रिलेटिव्स या आपके भाई बहन क्लास 12th में हैं तो वहाँ पर वो भी क्लास 12th की वर्कबुक और टेक्स्ट बुक की प्लेलिस्ट वहाँ पर देख सकते हैं। तो वहाँ पर जाकर आप ग्रामेटिकल पोर्शन, टेक्स्ट बुक, वर्कबुक मीन्स पूरे एकेडमिक ईयर में इंग्लिश सब्जेक्ट की पूरी तैयारी आप हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। ग्रामेटिकल पोर्शन की भी प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, वहाँ पर आप अपनी ग्रामर की भी तैयारी कर सकते हैं। नोट मेकिंग एवं समरी की प्लेलिस्ट भी है। तो संपूर्ण आपके विषय की तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से हम करा रहे हैं। अभी तक हमने क्लास 10th के 4 लेसन कंप्लीट कर लिए हैं, तो उसकी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है लेसन नंबर 5 क्लास 10th का। इसका जो टाइटल है वो है द स्नीज। स्नीज का अर्थ होता है छींक। क्या होता है स्नीज का अर्थ? छींक, जैसे खांसना, छींकना। तो स्नीज मीन्स छींक। तो हमारे इस लेसन को हम करते पढ़ते हैं। इससे पहले अबाउट द लेसन हम पढ़ेंगे ताकि इस लेसन की हमें थीम पता चल जाए। तो जब भी हम हमारे चैनल के माध्यम से आपके लेसन्स, पोएम को कवर करें तो आप टेक्स्ट बुक, अपनी बुक अपने साथ में रखें, क्योंकि जिन शब्दों के मैं आपको अर्थ बताऊंगा या वोकेबलरी में बताऊंगा तो उनको आप नोट भी करते चलें। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि जब भी आप क्लास में बैठेंगे, आपका स्कूल स्टार्ट होगा, तो उस समय आपको ऐसा लगेगा कि हम रिवीजन कर रहे हैं और आपकी बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। चलिए अब अबाउट द लेसन पढ़ते हैं। अबाउट द लेसन का अर्थ होता है पाठ के बारे में या इस लेसन के बारे में। तो इसमें कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला है आर यू इन द हैबिट ऑफ वरिंग अबाउट स्मॉल थिंग्स। क्या आपको इस प्रकार की आदत है कि आप छोटी छोटी चीज़ों की चिंता करते हैं? दूसरा है व्हाट इज इट दैट वरीज यू ऑफन। किस प्रकार की चिंताएं आपको प्रायः रहती हैं? डू यू हैव वरीज दैट नेवर गो अवे। क्या आपको कोई ऐसी चिंता है जो जिससे आप कभी निजात नहीं पा पाते हैं या हमेशा आप चिंतित रहते हैं? चौथा है व्हाट डू यू डू व्हेन यू आर वरीड टू मच अबाउट स्मॉल थिंग्स। जब आप किसी छोटी चीज़ों से बहुत ज़्यादा चिंतित रहते हैं तो उस समय आप क्या करते हैं? डू योर वरीज समटाइम्स गेट ऑन योर नर्व्स। क्या आपकी ये चिंताएं कभी कभार आपकी इंद्रियां या आपकी नब्ज को भी कंट्रोल करने लगती है? अगला है हियर इज एन इंटरेस्टिंग स्टोरी ऑफ ए मैन हु इज टेरिबली वरीड अबाउट सम थिंग्स ही हैज़ डन। यह एक रुचिकर या आनंददायक, जिसमें आपको पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा, इस प्रकार की कहानी है जिसमें एक व्यक्ति टेरिबली वरीड रहता है। टेरिबली मतलब भयानक रूप से चिंतित रहता है ना। उसके द्वारा कुछ गलत हो गया है या उसके द्वारा कुछ हो गया है उसके कारण। ठीक है, तो चलिए आज के लेसन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले मैं हिंदी में थोड़ा सा आपको इसके बारे में इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा कि इस लेसन में होता क्या है। इसमें एक व्यक्ति रहता है और उस व्यक्ति का नाम रहता है सर्वाइकॉफ, है ना। सार्विकॉफ इस व्यक्ति का नाम है और ये यहाँ पर छींक रहा है। तो इससे ही हमें पता चल रहा है कि लेसन का नाम है छींक या स्नीज। चलो आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। वन ब्यूटीफुल इवनिंग। ब्यूटीफुल इवनिंग मतलब एक सुंदर रात्रि को। अब रात्रि सुंदर कैसे हो सकती है? सुंदर रात्रि का अर्थ ये है कि ऐसी रात्रि जब आप खुश हैं, एंजॉय करने का आपका मूड है, या आप जैसे शाम को अच्छी जगह डिनर करने जाएंगे या फिर कोई फिल्म वगैरह देखने जाएंगे, तो आपके लिए विदाउट एनी स्ट्रेस, विदाउट एनी टेंशन रात्रि है, तो उसको आप ब्यूटीफुल इवनिंग कह सकते हैं। इवान सेर्वियकॉफ, ये इस व्यक्ति का नाम है। इसका अलग अलग प्रोनाउंसिएशन अलग अलग टीचर्स, अलग अलग व्यक्ति अपने अपने हिसाब से करते हैं। मेरे हिसाब से ये इवान सेर्विकॉफ है। ठीक है, यहाँ पर टी साइलेंट रहता है ना। ए माइनर ऑफिशियल, एक छोटा अधिकारी रहता है, कहीं काम करता होगा वो कंपनी में या ऑफिस वर्क करता है, तो माइनर ऑफिशियल, माइनर मतलब छोटा, निचले क्रम का। वाच सिटिंग इन द ओपेरा हाउस वाचिंग ए फेमस ओपेरा। यहाँ पर एक वर्ड आया है ओपेरा हाउस। ओपेरा हाउस का अर्थ ये है थिएटर। थिएटर मतलब किस प्रकार का थिएटर? जहाँ पर नाटक, प्ले
है ना, होती है, उसको ओपेरा हाउस बोलते हैं। और ओपेरा का अर्थ होता है नाटक या खेल, जिसको हम कह सकते हैं। हमारे ग्रामीण क्षेत्र में अधिकांशतः हम देखते हैं कि खेल होते हैं जिसमें राजा महाराजा अपने मुकुट पोशाक पहनकर वो नाटक करते हैं, है ना। तो इवन सेर्विकॉफ जो है वो ओपेरा में एक ओपेरा हाउस में ओपेरा देख रहा था। एज ही सेट देयर, जैसे ही वह ओपेरा देखने के लिए वहाँ बैठा, ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड एंड हैप्पी। उस समय वह अपने आप को बहुत ही रिलैक्स्ड, आराम और खुश महसूस कर रहा था, मतलब बिल्कुल आराम से, विदाउट एनी टेंशन, विदाउट एनी स्ट्रेस वो वहाँ पर ओपेरा देख रहा था। बट सडनली हिज फेस ग्रू रिंकल्ड, परंतु अचानक उसके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ने लगती। ग्रू मतलब बढ़ना, रिंकल का अर्थ होता है झुर्रियाँ। उसके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं। हिज आइज रोल्ड, उसकी आंखें घूमने लगती है। एंड ही हेल्ड हिज ब्रेथ, ब्रेथ मतलब सांस, वह उसकी अपनी सांस को रोकता है। ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, ग्लासेस का अर्थ होता है कांच, अब यहाँ पर ग्लासेस का अर्थ है चश्मा। क्या है? चश्मा, मतलब उसने चश्मा पहना होगा। टुक ऑफ मतलब दूर करना या निकालना, वह अपने चश्मे को निकालता है। बेंट फॉरवर्ड, आगे की ओर झुकता है। एंड आछू ही स्नीज्ड, आछू ऐसे करके वो छींकता है। स्नीज मतलब छींक। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन, अब स्नीजिंग मतलब छींकना कभी किसी के लिए प्रतिबंधित नहीं होता है। मतलब हम कहीं भी रहें तो हम छींक सकते हैं, इस पर ऐसा नहीं है कि यदि आप क्लास में बैठे हुए हैं और यदि आप स्नीज्ड होते हैं या स्नीजिंग करते हैं, छींकते हैं, तो टीचर आपको क्लास से बाहर निकाल देंगे। या आप किसी सभा में बैठे हुए हैं, वहाँ पर यदि आप छींक देते हैं तो आपको वहाँ से बाहर निकाल दिया जाएगा या आप पे जुर्माना लगा दिया जाएगा। प्रोहिबिटेड का अर्थ होता है वर्जित। क्या होता है? वर्जित। तो ऐसा नहीं है कि छींक जो है वह वर्जित है। पीजेंट्स स्नीज, पीजेंट का अर्थ होता है किसान, कोई किसान छींक सकता है। एंड चीफ ऑफ पुलिस स्नीज, कोई पुलिस का ऑफिसर जो है वो भी छींक सकता है। एंड इवन पॉलिटिशियन स्नीज, राजनेता भी छींक सकते हैं। एवरीवन स्नीजेज, और सभी छींकते ही हैं। नेचुरली सेर्विकॉफ डिड नॉट फील इम्प्रेस्ड एट व्हाट ही हैड डन, प्राकृतिक रूप से या स्वाभाविक रूप से जो सेर्विकॉफ था वो किसी प्रकार का उसको ग्लानि नहीं हुई थी कि उसने जो किया है उसने कुछ गलत किया है, उसने ऐसा कुछ सोचा नहीं था। ही वाइप्ड हिज नोज विथ हिज हैंकरचीफ, हैंकरचीफ का अर्थ होता है रुमाल। छींकने के बाद अपने रुमाल से अपनी नाक को पोंछता है। जैसे हम खांसते हैं, छींकते हैं तो हमारा रुमाल निकाल कर हमारी नाक या हमारे मुंह को हम साफ करते हैं। इस प्रकार से उसने रुमाल से अपनी नाक को साफ किया। नोज मतलब नाक। एंड ग्लांस्ड अबाउट हिम पोलाइटली टू मेक श्योर दैट ही हैड नॉट डिस्टर्ब एनीवन बाय हिज स्नीजिंग, और पोलाइटली मतलब विनम्रता पूर्ण, विनम्रता पूर्ण रूप से वह चारों तरफ देखता है। ग्लांस्ड मतलब देखना, सरसरी निगाह से देखना, चारों तरफ देखता है और ऐसा महसूस कर लेता है कि उसने किसी को डिस्टर्ब नहीं किया है। जैसे सब ओपेरा देख रहे हैं तो वो जैसे ही छींका तो उसने सब देखा कि मैंने किसी को डिस्टर्ब नहीं किया है। एंड देन ही फेल्ट डीपली असेम्ड, फिर अचानक वह अशेम्ड हो जाता है, मतलब लज्जित हो जाता है। कैसे हो जाता है? ही सा, उसने देखा, दैट एन ओल्ड मैन हु वाज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम वाज पेनफुली वाइपिंग हिज बेल्ड स्पॉट एंड द बैक ऑफ हिज नेक विथ हिज ग्लव एंड मर्टरिंग समथिंग। फिर अचानक उसने क्या देखा कि उसके सामने, उस सेर्विकॉफ के सामने एक गंजा व्यक्ति, बेल्ड स्पॉट लिखा हुआ है यहाँ देखिए, BALD स्पॉट, बेल्ड स्पॉट मतलब जिसके सिर पर बाल नहीं हो, गंजा व्यक्ति उसके सामने बैठा हुआ है। और वह पेनफुली मतलब दर्द में, जैसे गुस्से में, अपने सिर को और अपने बैक ऑफ द नेक मतलब गले के पिछले हिस्से को, गर्दन को, वह ग्लव्स मतलब अपने हाथों से कुछ बड़बड़ाते हुए अपने सिर और अपने बैक ऑफ द नेक को पोंछ रहा है। ही वाज सेर्विकॉफ रिकॉग्नाइज्ड, सेर्विकॉफ इस बात को रिकॉग्नाइज्ड करता है, विचार करता है जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, कि वह जो सामने व्यक्ति, जो गंजा या ओल्ड व्यक्ति, बूढ़ा व्यक्ति जो बैठा हुआ है वह कौन था? वह जनरल ब्रिजलॉफ है, डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज, मतलब वहाँ डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे का एक जनरल है जिसका नाम ब्रिजलॉफ है, वो जो सामने व्यक्ति बैठा हुआ है वो। मतलब हमें यहाँ पर ये पता चल रहा है
कि सेरिकॉफ ने जो स्नीजिंग की, मतलब जो छींका, तो उसके मुंह से या उसकी नाक से कुछ लिक्विड उस सामने वाले व्यक्ति के सिर पर और उसके गर्दन पर गिर गया। जनरली हम भी जब छींकते हैं खांसते हैं तो हमारे भी मुंह से कुछ अपशिष्ट पदार्थ, लिक्विड, तरल पदार्थ निकलता है, तो वो उसके सिर पर गिर जाता है। आई स्नीज्ड ऑन हिम थॉट सेरिकॉफ, फिर सेरिकॉफ ने सोचा कि मैं उसके ऊपर छींक लिया हूँ या छींक दिया हूँ। ही इज़ नॉट माई चीफ, वह मेरे चीफ नहीं है, वह मेरे कोई अधिकारी नहीं है। बट स्टिल इट इज़ ऑकवर्ड, परंतु मेरे लिए फिर भी ये ऑकवर्ड है। ऑकवर्ड मतलब अच्छा ना लगने वाला। आई मस्ट अपोलोगाइज, अपोलोजाइज, अपोलोजाइज का अर्थ होता है माफ़ी मांगना। क्या होता है? माफ़ी मांगना। आप इन चीज़ों को नोट जरूर करते जाइएगा, क्योंकि इससे आपका शब्दकोश बढ़ेगा, और जितना ज़्यादा आपका शब्दकोश बढ़ेगा, आपको वर्ड्स के मीनिंग याद होंगे, आप अंग्रेजी उतने ही अच्छे से सीखेंगे। तो वो क्या, मस्ट मतलब होता है चाहिए, मुझे उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। सेरिकॉफ क्लियर्ड हिज थ्रोट, थ्रोट का अर्थ होता है कंठ या गला। सेरिकॉफ ने अपने थ्रोट को साफ किया ऐसे। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, अपने आप को आगे की ओर किया। क्यों किया? क्योंकि वो बिस्लोव से माफ़ी मांगना चाहता था। एंड विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर, विस्पर्ड का अर्थ होता है कान में धीरे से कुछ कहना, और जनरल के कान में उसने धीरे से कुछ कहा। क्या कहा? आई बेग योर पार्डन, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। योर एक्सीलेंसी, तुम्हारी उत्कृष्टता। एक्सीलेंसी का अर्थ होता है उत्कृष्टता या महानता। आपकी महानता है सर। स्निज्ड ऑन यू, मैं आपके ऊपर स्निज्ड कर चुका हूँ, या मैंने तुम्हारे ऊपर छींक दिया है। आई एक्सीडेंटली, जो कि दुर्घटनावश मुझसे ऐसा हुआ है, मतलब जानबूझकर मैंने ऐसा नहीं किया है। फिर जनरल ब्रिजलॉफ उसको उत्तर देते हैं, नेवर माइंड, नेवर माइंड मतलब कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फॉर हेवन सेक एक्सक्यूज़ मी, आई डिडेंट मीन टू, भगवान के लिए मुझे माफ़ कर दो, मेरा मतलब ऐसा नहीं था। कैसा मतलब नहीं था? मेरा मतलब ऐसा नहीं था कि मैं तुम्हारे ऊपर छींकूं। ओ सिट डाउन प्लीज़, अरे तुम बैठ जाओ, कृपया तुम बैठ जाओ। ऐसे वो जनरल बिजलॉफ उसको बैठाने का प्रयास करते हैं। लेट मी लिसन टू व्हाट इज़ बीइंग सेड, मुझे सुनने दो कि ओपेरा में, या जो सामने उनके सामने जो फिल्म चल रही है, नाटक चल रही है, जिसको देखने के लिए वो आए थे, तो वो कहते हैं कि मुझे ओपेरा देखने दो कि उसमें क्या हो रहा है, सुनने दो। सेरिकॉफ वॉज टेरिबली कन्फ्यूज्ड, सेरिकॉफ अब भयानक रूप से कन्फ्यूज हो गया था। ही स्माइल्ड इडियटिकली, मूर्खतापूर्ण तरीके से वो हंसता है, मुस्कुराता है। एंड बिगेन वॉचिंग द ओपेरा, और फिर ओपेरा देखने लगता है। ही लुक्ड एट द स्टेज, स्टेज की ओर वह देखता है। स्टेज मतलब वह जगह जहाँ पर नाटक चल रही है या ओपेरा चल रही है, उस ओर देखता है। बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी, परंतु ज़्यादा समय तक वह खुश अपने आप को नहीं रख पाता है, मतलब वो ज़्यादा देर तक खुश नहीं रह पाता है। एंजाइटी मतलब चिंता। क्या होता है एंजाइटी? मतलब चिंता। एंजाइटी वाज बिगिनिंग टू ट्रबल हिम, चिंता उसको समस्या में डालने लगती है। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, अब ओपेरा में या नाटक में इंटरवल होता है ना, अंतराल। इंटरवल का अर्थ होता है अंतराल, है ना, ब्रेक जिसको हम बोलते हैं। जैसे हम नाटक या धारावाहिक कोई सा भी सीरियल देखते हैं तो उसमें भी ब्रेक आता है, एडवर्टाइजमेंट आते हैं। तो कह रहा है ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, अगले इंटरवल के समय। ही अप्रोच्ड जनरल ब्रिजलॉफ एंड मम्मर्ड, मम्मर्ड का अर्थ होता है बड़बड़ाना। मम्मर्ड का अर्थ क्या होता है? बड़बड़ाना, अपने आप से बात करना। तो कह रहा है कि वह फिर इंटरवल जो हुआ था उसमें जनरल ब्रिजलॉफ के पास जाता है। अप्रोच मतलब पहुंचना, पहुंचता है और कुछ बड़बड़ाता है। आई स्निज्ड ऑन योर एक्सलेंसी, मैंने तुम्हारी महानता को चोट पहुंचाई है, मैं आप पर छींका हूँ। एक्सक्यूज़ मी, यू सी आई डिड नॉट, तुमने देखा कि आई डिड नॉट डू इट टू, कि मैंने ऐसा जानबूझकर नहीं किया। फिर जनरल ब्रिजलॉफ उसको उत्तर देते हैं, ओ इनफ ऑफ दैट, अरे ठीक है, जो हुआ वो ठीक है। आई ऑलरेडी फॉरगटन अबाउट इट, मैं उस बारे में भूल चुका हूँ। ऐसा किसने कहा? यहाँ आई मतलब जनरल बिजलॉफ है। जनरल बिजलॉफ कह रहे हैं कि जो हुआ उसे मैं भूल चुका हूँ। एंड यू कीप ऑन एट सेम थिंग, और तुम अभी भी उसी बात पर अड़े हुए हो। सेड जनरल इम्पेशेंटली ट्विचिंग हिज लोअर लिप्स, अपने लोअर लिप्स, लिप का अर्थ होता है होंठ, लिप मतलब क्या होता है? होंठ। लोअर मतलब निचला, ट्विचिंग मतलब दांतों से उसको दबाना। इम्पेशेंटली मतलब बिना धैर्य के,
धैर्य के साथ अपने निचले वाले होंठ को दांतों से ऐसे दबाते हैं, मतलब गुस्से में, और उसको कहते हैं कि मैं उस बात को भूल चुका हूँ और तुम अभी भी उस बात पर अड़े हुए हो। ही सेज ही हैज़ फॉरगटन इट। फिर वह व्यक्ति कहता है, सेरिकॉफ कहता है कि उन्होंने कहा कि वह इस बात को भूल चुके हैं, बट देयर इज मेलिस इन हिज आइज। मेलिस का अर्थ होता है ईर्ष्या। क्या होता है? ईर्ष्या, घृणा, या किसी को चोट पहुंचाने की, हानि पहुंचाने की इच्छा, उसको मेलिस बोलते हैं। बट देयर इज मेलिस इन हिज आइज, परंतु मैंने उनकी आंखों में मेरे प्रति घृणा देखी है। थॉट सेरिकॉफ, सेरिकॉफ ने ऐसा सोचा, मतलब उस सामने वाले व्यक्ति ने उसको माफ़ कर दिया है, लेकिन फिर भी जो सेरिकॉफ है उसके दिमाग में एक बात उसने बना ली है कि मेरे द्वारा जो गलती हुई है उस गलती को उन्होंने माफ़ नहीं किया है। ग्लासिंग एट द जनरल सस्पियसली, ग्लासिंग का अर्थ होता है देखना, और संदेह में उनकी ओर वह देखता है। कौन देखता है? सेरिकॉफ देखता है। ही वॉन्ट इवन स्पीक, अब वह नहीं बोलेंगे। आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिडेंट मीट, फिर से मुझे उन पर उनके सामने इस बात को एक्सप्लेन करना चाहिए कि मेरा मतलब तुम्हारे साथ गलत करने का नहीं था। दैट स्नीजिंग इज ए लॉ ऑफ नेचर, क्योंकि छींकना तो प्रकृति का नियम है। और एल्स ही माइट थिंक आई वाज स्पाइटिंग, या फिर उन्होंने ये सोचा होगा कि मैंने उन पर छींका है। इफ़ ही डजेंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, यदि वो अभी ऐसा नहीं सोच रहे हैं तो वो बाद में ऐसा सोचेंगे, मतलब वह बार बार उसी बात पर अड़ा हुआ है। अगला है ऑन रीचिंग होम, जब वह उसके घर पर गया। किसके घर पर गया? सेरिकॉफ जब अपने घर पर गया, सेरिकॉफ टोल्ड हिज वाइफ, सेरिकॉफ ने अपनी पत्नी से कहा, एंड अबाउट द इंसिडेंट, इंसिडेंट मतलब घटना, जो घटना हुई उस घटना के बारे में सेरिकॉफ ने अपनी पत्नी से कहा। सी वाज अलार्म्ड एट फर्स्ट, शुरुआत में वह चौंक गई। आलाम का अर्थ होता है चौंकना। शुरुआत में वह चौंक गई, बट व्हेन सी लर्न दैट ब्रिजलॉफ वाज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, परंतु जब उसे पता चला कि मिस्टर ब्रिजलॉफ जो थे वह मेरे पति के चीफ नहीं हैं, सी फेल्ड रिशोर्ड, फिर वह थोड़ी आश्वस्त हुई, मतलब उसको चिंता कम हुई, क्योंकि अगर उसके चीफ होते तो हो सकता है उसको नौकरी से निकाल देते, तो ऐसा उसकी पत्नी ने सोचा। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, अब लेकिन फिर भी तुम्हें उनके पास जाकर तुम्हें माफ़ी मांगना चाहिए। सी सेड, उसकी पत्नी ने ऐसा कहा। ही माइट थिंक यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, तुम्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि सोसाइटी में, समाज में किस प्रकार से रहना चाहिए। दैट्स जस्ट इट सेड सेरिकॉफ, सेरिकॉफ ने कहा कि ठीक है, आई हैव अपोलोजाइज्ड बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, मैं उनसे माफ़ी मांग चुका हूँ, लेकिन उन्होंने अलग ही प्रकार का व्यवहार मुझसे किया है। ही डिडेंट से एनीथिंग सेंसिबल, उन्होंने सेंसिबली कुछ भी मुझसे नहीं कहा। बट देन देयर वाज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, परंतु उस समय हमारे पास बात करने के लिए कोई समय नहीं था। कन्वर्सेशन का अर्थ होता है वार्तालाप। क्या होता है? वार्तालाप। दो व्यक्ति, चार व्यक्ति जब आपस में बात करते हैं तो उनको कन्वर्सेशन बोलते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आप नोट कर लेना कि कहाँ तक हमने पढ़ा है। अब इसके बाद में वो सेरिकॉफ उस जनरल ब्रिजलॉफ के पास वापस जाता है, फिर ब्रिजलॉफ से फिर वही बात कहता है कि आई बेग योर पार्डन, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे ऊपर छींका है, ऐसे बार बार उसको परेशान करता है। तो आगे क्या होता है ये हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। तब तक आप अपनी तैयारी कीजिए। हमारे इन वीडियोज़ को आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीग्स के पास शेयर ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, और आपको किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी है, आपके दिमाग में कुछ डाउट चल रहा है, या आपको कोई स्पेशल चीज़ पढ़ना है कि हमें ग्रामेटिकल पोर्शन में ये पढ़ना है या वो पढ़ना है, तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। कोई डाउट हो तो भी कमेंट्स कर सकते हैं, या फिर मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ठीक है, ताकि मैं आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का प्रयास कर सकूं। मोबाइल नंबर है 7898806656। ठीक है दोस्तों, इन नंबर्स को नोट कर लेना। किसी भी प्रकार का डाउट या कोई क्यूरी हो तो बेझिझक, विदाउट एनी हेजिटेशन आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें। थैंक्स।